कभी कभी जिंदगी में कुछ ऐसे रिश्ते बनते हैं जो उस वक्त के लिए कितने स्पेशल होते हैं। इन्हीं लम्हों की यादों में हम अपनी सारी जिंदगी बिता सकते हैं, ये सोच कर बस चलते जाते हैं। ये रिश्ते इतने नए और अनसर्टन होते हैं ना, टूट जाएंगे ये जानते हुए भी हम अपना पूरा दिल और जान दे देते। आगे का कुछ पता नहीं, ना पीछे की कोई खबर, बेफिक्र होके जिंदगी एक बार जी ही लेते हैं। शायद इन रिश्तों की ना खूबसूरती ही यही है कि बहुत कम वक्त के लिए हमारे साथ होते हैं, और अक्सर हर वो चीज जो कम समय के लिए हमारी जिंदगी में आती है वो सबसे ज्यादा कीमती बन जाती है।